हे गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। अगर आपको यूट्यूब वीडियो के लिए साउंड इफेक्ट ढूंढ रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए सही है। आज मैं आपको देने वाला हूँ अनलिमिटेड साउंड इफेक्ट, जैसे एल्गोरिथम लगाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले साउंड इफेक्ट इतना इम्पोर्टेंट क्यों होता है? साउंड इफेक्ट आपकी वीडियो को इंगेजिंग और इंटरेस्टिंग बनाता है। वो आपके कंटेंट को एक प्रोफेशनल टच देता है। अगर आपको साउंड इफेक्ट चाहिए तो मेरे टेलीग्राम पे आ जाना। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन पे है। लाइक और सब्सक्राइब कर लेना। बाय।